Good morning, students. In this video, you will learn about MySQL and its remaining part. In this video, you will learn about sorting tuples by order by. So how you can sort your tuples in your table. So we will see about these. Then you will know about the delete statement. Then how you can delete a particular row or entire table from your database. So we will know about these two topics. So now let's begin this video. Sorting the results by order by. Okay, so now we will see then how we can sort our data or how we can sort our data or tuples in our table. Okay, so now let's begin. So the result obtained using select statement is displayed in the order in which the rows were entered in the table using insert into statement. The result of the select statement can be displayed in the ascending or descending values of single column or multiple column using by order by clause. Okay, you can sort your table according to any column or any order. Okay, so you can sort your data at as ascending order or as descending order. So to ascend or to ascending or descending, you can choose any column of your table. Okay, so let's take an example from this PDF. Okay, so there are the one example, like to sell sort your data, you need to just write this query, the select star from the student. Okay, so this line you need to write just like it. Okay, from the student here is the table's name. Then you need to enter order by and column name. So here the marks one is the column name. Okay, so after this statement execute, you will get the result as like this. Okay, so here there is no order, there is no defined order like ascending or descending. So whenever we use the order by, so by default it produce output as a ascending order. Okay, so जैसे ही आप लोगों ने ऑर्डर बाय मार्क्स किया, सो मार्क्स के हिसाब से जितने भी उसमें जो एंट्रीज थी वो असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट होके आ जाएगी। तो सबसे पहले जो यहाँ पे 65 सबसे स्मॉलेस्ट था वो सबसे पहले आ गया, फिर उसके बाद में 66 और ये बढ़ते बढ़ते लास्ट में जाके यहाँ पे 93। सो दिस इज हाउ यू कैन सॉर्ट योर डेटा विद द हेल्प ऑफ दिस ऑर्डर बाय क्लोज। ओके, सो यू कैन यूज योर एनी कॉलम। ओके, सो जैसे आप लोग अगर नेम के साथ में सॉर्ट करना चाहते हैं तो नेम के साथ में सॉर्ट हो जाएगा, तो सबसे पहले ए अल्फाबेटिकल वाले आ जाएंगे, फिर बी वाले, फिर सी, ऐसे ये बढ़ते जाएंगे। ठीक है, अगर आपको रोल नंबर से सॉर्ट करना है तो रोल नंबर से आप सॉर्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर मार्क्स के हिसाब से सॉर्ट करना है तो आप लोग मार्क्स के हिसाब से कर सकते हैं। सो वॉट एवर यू वॉन्ट टू यूज योर कॉलम, ओके, सो यू कैन यूज दैट पर्टिकुलर कॉलम अकॉर्डिंग टू योर चॉइस। ओके, सो हियर in this example that particular column is used as a marks 1. okay, so ye hai tarika order by use karne ka. dekhte hain ki hum log hamare MySQL mein kaise use karte hain. to use these order by clause, we just need to open our MySQL. okay, to sabse pehle aapko kya karna hai, use karna hai aapka old database jo ki uska name kya tha, all underscore, okay, डेटाबेस का नेम था हमारे पास में स्कूल्स। ये देखिए डेटाबेस चेंज। अब देखते हैं हमारे यहाँ पे कि इसमें कौन कौन सी टेबल्स थी। तो हमारे टेबल का नाम था, ओके, सेलेक्ट, देख लेते हैं हमारे टेबल का स्ट्रक्चर, कितने डेटा हमारे उसमें हैं। तो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, हमारे टेबल का नेम था ऑल स्टूडेंट अंडर स्कोर एसटीयू। ओके, ये देखिए, सो जैसे ही हम लोगों ने एंटर किया, सो हमको पता चल गया कि हमारा जो डेटा है वो इस तरीके से टेबल में है। सो वी हैव 11 और 10 रोज इन आवर टेबल। ओके, सो ये है हमारा ऑर्डर जिस हिसाब से हमने इसको एंटर किया था। ओके, सो टू सॉर्ट दिस टेबल अकॉर्डिंग टू द वेरियस कॉलम, ओके, कि हम लोग अलग अलग कॉलम से सॉर्ट करके देखेंगे। सबसे पहले मार्क्स से कर लेंगे, फिर नेम से कर लेंगे, ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन नंबर से हुआ हुआ ही है तो इसको कोई जरूरत नहीं करने की। ठीक है, तो ये चीज तो देखते हैं कैसे करेंगे। टू सॉर्ट आर रोज इन आर टेबल, ओके, टू यू
टू डू दिस फॉलोइंग स्टेटमेंट, क्या करना है, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम ऑल अंडरस्कोर ऑफ टेबल का नेम, ठीक है। अब इसके बाद में क्या करना होता है हमको, यहाँ पे देखिए क्या करना है, ऑर्डर बाय लिखना है, बस केवल एक क्लोज है ऑर्डर बाय और जस्ट उसके बाद में कॉलम का नेम। तो ऑर्डर बाय लिख देते हैं, ओ आर डी ई आर, ऑर्डर बाय किसके हिसाब से करते हैं, तो चलो हम लोग कर लेते हैं सबसे पहले मार्क्स के हिसाब से, ठीक है। तो हमारे कॉलम का नेम क्या है, मार्क्स, सो वहां पे मार्क्स वन था बट हमारे कॉलम का नेम है मार्क्स ओनली, तो मार्क्स लिख दिया, सेमी कॉलम लगाया और एंटर कर दिया। तो देखिए सबसे पहले 350, फिर 380, फिर 400, 420, 424, 444, फिर 450, 56, 65 एंड 80। सो आवर टेबल इज सॉर्टेड अकॉर्डिंग टू दियर मार्क्स इन असेंडिंग ऑर्डर, ओके। तो देखिए निखिल, निहाल ये सब पहले आ गए और ये अमन लास्ट में आ गया, ठीक है। तो जो ऑर्डर था सबसे पहले अमानत था, तो अमानत कहाँ चला गया, देखिए अमानत चला गया यहाँ पे, ये इस पोजिशन पे, ठीक है। तो इनके सारी डिटेल एज इट इज वैसे की वैसी रहेगी, बट इनका जो ऑर्डर है डिस्प्ले का वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसको चेंज कर सकते हैं। अगर हम लोग चाहते हैं कि जो ऑर्डर बाय लगे वो हमारे नेम के अकॉर्डिंग लगे, तो नेम वाला कॉलम कौन सा है, एस टी डी अंडर स्कोर नेम, ठीक है। तो नेम के अकॉर्डिंग करते हैं, तो ऑर्डर बाय के बाद में जस्ट क्या लिखना है, एस टी डी नेम, मतलब कि पर्टिकुलर कॉलम का नेम। देन वी प्रेस द एंटर और ये देखिए सबसे पहले अभिजीत, फिर अभिलाषा, अमन, अमानत, चिरायु, इस तरीके से ये सारे सॉर्ट होके आ जाते हैं, ठीक है। सो दिस इज हाउ यू कैन यूज द ऑर्डर बाय क्लोज टू सॉर्ट योर डेटा इन टेबल, ओके। सो हियर वी जस्ट यूज द असेंडिंग ऑर्डर, ओके। असेंडिंग ऑर्डर में हम लोगों ने अभी यूज सॉर्ट किया है, ठीक है। सिमिलरली टू डिस्प्ले द डेटा ऑफ स्टूडेंट असेंडिंग ऑर्डर बाय देयर नेम, तो आप लोग ये नेम यूज कर सकते हो जैसा मैंने अभी आपको बताया। फिर उसके बाद में है कि अगर आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में यूज करना है, डिस्प्ले करना है, तो क्या करना होगा, टू डिस्प्ले द डेटा इन डिसेंडिंग ऑर्डर DESC कीवर्ड इज यूज्ड इन ऑर्डर बाय क्लोज। सो हाउएवर इट इज नॉट नेसेसरी टू स्पेसिफाई ASC, ओके। सो अगर आपको असेंडिंग ऑर्डर में करना है तो आपको स्पेसिफाई करने की जरूरत नहीं है ऑर्डर बाय के साथ में, बाय डिफॉल्ट ऑर्डर बाय क्या करता है, असेंडिंग ऑर्डर में ही सॉर्ट करता है, ठीक है। बट अगर आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में चाहिए तो आपको क्या करना है, ऑर्डर बाय फिर मार्क्स के मतलब जो भी कॉलम है उसके जस्ट बाद में क्या लिखना है, DESC। कैसे करना है देखिए, अब ये क्यों चाहिए हमको, तो जस्ट सपोज करो कि हमारे टेबल में सबसे ज्यादा मार्क्स किसके हैं, तो वो सबसे पहले आ जाए और रैंकिंग के हिसाब से उसको पता चल जाए, ठीक है, सबसे ज्यादा पहले, फिर उसके जस्ट कम किसके हैं, फिर उसके बाद में ऐसा। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में हमको सॉर्ट करना है, तो क्या करेंगे, वही क्या करेंगे आप लोग, सेलेक्ट लिखेंगे, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम ऑल स्टूडेंट्स, ओके, ये लिख दिया। अब क्या करना है, अब लिखना है आपको ऑर्डर बाय, फिर उसके बाद में मार्क्स, फिर मार्क्स के कॉलम लिख दिया आपने, कॉलम नेम लिखने के बाद में अब क्या लिखना है आपको, DESC, ये डिनोट करता है आपका डिसेंडिंग ऑर्डर को, ओके। सो अगर आप DESC नहीं लगाते हैं तो वो क्या होगा, असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर देगा। सो टू सॉर्ट आवर डेटा इन डिसेंडिंग ऑर्डर वी जस्ट नीड टू स्पेसिफाई द डिसेंडिंग प्लेसिंग बाय DESC आफ्टर द कॉलम नेम, ओके, एंड वी जस्ट प्रेस द एंटर बटन, ओके। सो देयर इज एन एरर, ओके। सो वहां पे क्या एरर था कि हमने फ्रॉम और ऑल के स्टूडेंट के बाद में बीच में स्पेस नहीं दिया था, तो वी जस्ट पुट द स्पेस हियर एंड प्रेस द एंटर। सो ये देखिए, सो अमन है जो हु गॉट 480, द मैक्सिमम मार्क्स इज प्लेस ऑन प्लेस वन, ओके। देन आफ्टर यामिनी, अभिलाषा, अमानत, ओके। सो ऑल आर डेटा इन आवर टेबल इज असेंडिंग, सॉरी, इज ऑर्डर्ड इन डिसेंडिंग ऑर्डर, ओके। सो फर्स्ट वन वी हैव द मैक्सिमम नंबर 440, देन वी हैव 465 एंड देन वी जस्ट डिक्रीजिंग दिस ऑर्डर, ओके। सो दिस इज हाउ यू कैन सॉर्ट योर डेटा लाइक इन डिसेंडिंग ऑर्डर, ओके। सो सपोज इफ यू वॉन्ट टू सॉर्ट योर डेटा इन डिसेंडिंग ऑर्डर विद द नेम, ओके, सो that time you just need to put the name of that particular column, std underscore
NaN. Okay, so after enter this query and press the enter, so you will get the all names in descending order. So वहाँ पे descending order का मतलब होता है कि Z, फिर Y, फिर जो alphabetical order है वो क्या होगा, वो descending में आ जाएगा. तो just press करते हैं enter और देख लेते हैं. तो हमारे पास Z से कोई नाम नहीं था, ठीक है. So we just first as a Yashashvini, then Yamini, then Nishit, Nihil, Nikhil, then Nihal, Chirayu, okay. So these order as follow as like this, okay. So this is how you can sort your data in ascending or descending order by the order by clues. So now we will see the next topic of our this video is delete statement. Okay, so sometime the student leave the school or an employee leave the an organization, so their row have to be deleted from the table. So deleting the data from the table is very simple. So delete statement is used to delete a row from a table. To delete, remove entire row or not individual columns, care the must taken while using the statement, as accidentally important the data may get deleted. Okay, so जब भी आप लोगों को delete करनी है कोई भी, तो आप क्या कर सकते हो, delete statement के through आप लोग particular row को delete कर सकते हो. तो अगर आप लोगों ने एक बार डिलीट कर दी है तो आप लोग वापस उसको नहीं ले सकते हैं. जैसे कि अगर सपोज करो कि हम लोग कोई फाइल अगर डिलीट करते हैं तो वो कहाँ चली जाती है, वो रिसाइकल बिन में चली जाती है. बट यहाँ पे ऐसा कोई रिसाइकल बिन वाला सीन नहीं है. यहाँ अगर एक बार आपकी फाइल कोई रो डिलीट हो गई तो आप लोग यू कैन नॉट टेक गेट इट. सो टू डिलीट पर्टिकुलर रो फ्रॉम आर टेबल वी जस्ट नीड टू प्रैक्टिस हियर. ओके, सो वी जस्ट पुट द डिलीट from our table name. So table name is all underscore student. Okay, so now condition, so where, okay, so condition is we just put the condition here is where registration number is 11. Okay, so where reg registration number equal 11. Okay, so we just check the our statement or our syntax is correct or not. So delete from the student where and roll number equal 14. Okay, so humne yaha kya kiya hai, humne registration number le liya jo 11th wala hai usko delete kar diya jaye, theek hai. To 11th pe kaun hai Chirayu, to dekhte hain, press karte hain enter. Okay, so ek error hai, dekhiye kaun si error hai. Okay, so here we just misplaced the spelling of delete. Okay, so delete ki spelling ko correct karte hain, delete ki spelling ko correct karke fir ye dekhiye. Okay, so query okay and one row is affected. Okay, so ye delete hua hai ya nahi ye dekh lete hain. To dekhne ke liye kya kar rahe hain humko, wahi select star from our table name, so all underscore students. ओके, इसे देखिए. सो द 11th रो, ओके, व्हिच इज व्हिच वाज द चिरायु इज डिलीटेड हियर. ओके, सो दिस इज हाउ यू कैन डिलीट योर पर्टिकुलर रो. ओके, सो डिलीट स्टेटमेंट कैन बी यूज्ड टू डिलीट ऑल रो फ्रॉम अ टेबल. सो टू डिलीट ऑल द रोज फ्रॉम द टेबल यू कैन यूज दिस कमांड लाइक दिस. ओके, सो दैट टाइम यू नो नीड टू यूज द वेयर क्लोज. ओके, सो कोई स्पेसिफिक कंडीशन बताने की जरूरत नहीं है, सीधा सा लिखना है आपको डिलीट फ्रॉम द स्टूडेंट और पूरी की पूरी सारी की जो भी रोज होंगी वो सारी क्या हो जाएगी, डिलीट हो जाएंगे. ठीक है, सो प्रैक्टिस करते हैं, देखते हैं कि हम हमारी पूरी रोज को कैसे डिलीट करना है. तो मैं यहाँ इस पर्टिकुलर टेबल में डिलीट नहीं कर रहा हूँ. डिलीट का कमांड हम लोग पूरी कंप्लीट रो को करने के लिए यूज करने के लिए हम लोग अगर देख लेते हैं कि हमारे पास में टेबल कौन कौन सी है. ठीक है, सो हम लोग यहाँ पे एक कमांड लिखेंगे जिससे हमको पता चल जाएगा कि कौन कौन सी टेबल्स है. सो शो टेबल्स जैसे हम लोग करते हैं तो क्या पता था ये कितनी टेबल हमारे डेटाबेस में है. सो दो टेबल्स वी हैव, टू टेबल्स हियर वी हैव, ऑल स्टूडेंट्स एंड स्टूडेंट. तो देखते हैं कि ऑल स्टूडेंट तो हम लोग काम में ले ही रहे हैं, स्टूडेंट्स में हमारे पास में क्या है. टू व्यू द रोज फ्रॉम द स्टूडेंट्स वी जस्ट नीड टू प्रेस लाइक सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट. ओके, स्टूडेंट ही है तो केवल एक स्टूडेंट. ओके, सो देखिए दीज ऑल आर द रो फ्रॉम द स्टूडेंट.
अब कैसे डिलीट करनी है सारी रोज को, तो क्या करना है, ये देखिए क्या करना है, सीधा सा डिलीट स्टेटमेंट लिखना है, डिलीट फ्रॉम स्टूडेंट्स, ओके ये लिख दिया, पास करते हैं, ओके सो क्वेरी, ओके सिक्स रो इज अफेक्टेड, ओके सो देयर वर द सिक्स रोज इन आवर दिस स्टूडेंट टेबल, ओके अब इसके बाद में अगर हम लोग स्टार सेलेक्ट करके वो पर्टिकुलर टेबल को देखेंगे तो अब यहाँ पे कुछ भी नहीं आने वाला है, तो देखिए सो एम्प्टी सेट आ गया, मैसेज आ गया एम्प्टी सेट, मतलब कि जितने भी टेबल्स थी, सॉरी जितने भी रोज थी इस पर्टिकुलर टेबल में स्टूडेंट में, वो सारी के सारे डिलीट हो चुकी है. सो दिस इज हाउ यू कैन यूज द डिलीट स्टेटमेंट एंड द ऑर्डर बाय स्टेटमेंट और क्लोज टू सॉर्ट योर डेटा असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर, एंड वी यूज द डिलीट स्टेटमेंट टू डिलीट अ सिंगल रो और टू एंटायर रो फ्रॉम योर टेबल. So till the next class, you need to practice about your MySQL, okay, and its queries. So till the next class, stay happy and stay safe. Thank you.